हेलो दोस्तों, आज हम बनाने वाले हैं इंडियन लूडो, जिसे चंगा बॉबी कहते हैं। लोग 90s के हैं, उनको इस गेम के बारे में बहुत अच्छे से पता है क्योंकि उनके बीच में ये बहुत फेमस रहा है। दोस्तों, इस गेम को खेलने के लिए हमें इस तरीके का एक ड्रॉ करना पड़ेगा पेपर के ऊपर। गेम के अंदर 2 से लेकर 4 प्लेयर खेल सकते हैं, तो उसके हिसाब से हम गोटियां रख लेंगे। ये डाइस की गेम में जो डाइस यूज की जाती है वो हमारे पारंपरिक डाइस यूज की जाती है। पारंपरिक 2 तरीके की डाइस होती है, एक शंख होते हैं और एक इमली होती है। तो जब डाइस के अंदर 1 आता है तो 1 चलना होता है, 2 खुल जाते हैं तो इसका मतलब 2, 3 का मतलब 3, यदि 4 खुल जाते हैं तो 8 + 1 चलना होता है, 5 खुल जाते हैं तो 10 + 1 चलना होता है। यदि किसी प्लेयर के सारे बंद आ जाते हैं तो प्लेयर 5 + 1 चलेगा। प्लेयर गोटी कब घर से बाहर निकाल सकता है? प्लेयर का 1 आता है तब वो गोटी घर से बाहर निकाल सकता है। यदि प्लेयर की 4 गोटी खुल जाती हैं तब भी प्लेयर घर से बाहर गोटी निकाल सकता है। यदि 5 खुल जाते हैं तभी प्लेयर घर से गोटी निकाल सकता है, और यदि प्लेयर की 5 गोटी बंद आ जाती है तभी प्लेयर घर से गोटी बाहर निकाल सकता है। जो प्लेयर सबसे पहले अपनी 4 गोटी को इस गेम टारगेट वाले खाने के अंदर पहुंचा देगा वो गेम को जीत जाएगा। जो सबसे लास्ट में बच जाएगा अपनी गोटी को पहुंचाने से, वो प्लेयर गेम को हार जाएगा।